بالله من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق الصلاة والسلام على رسول الثقلين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا بالقاسم محمد صلى الله عليه اللهم لعن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تاب على له ذلك اللهم لعن أصحاب التي حاربت الحسين وشايات وبايات وتابات على قتله اللهم عنهم جميعا ثم أما بعد فقط بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى اهدنا الصراط المستقيم صلوات پر محمد سلوات جو ہے یہ خالی آگئی والوں کے لیے نہیں ہے بلکہ آخر والوں کے لیے مسئلہ یہ ہے کہ چونکہ اتنا وقت نہیں ہے دوسری مجلس پڑھنے جانا ہے مگر بہت توجہ کے ساتھ میں نے جس آیت کی تلاوت کی ہے مسلمان دن میں کم سے کم 5 وقت اس کی تلاوت کرتا ہے اہدنا الصراط المستقیم پروردگار تو مجھے سیدھے راستے پر قائم رکھ توجہ سارا جھگڑا اسلام میں سیدھے راستے ہی کا ہے آپ نے غور نہیں فرمایا اگر سب کے سب سیدھے راستے پر ہوتے تو اللہ جہنم کو خلقی کیوں کرتا تو اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ یعنی صراط المستقیم اب یہ صراط المستقیم کیا ہے امت بتائے گی یا نبی بتائیں گے انہیں کہا صاحب ایسا ہے کہ نبی بتائیں گے صراط المستقیم کیا ہے امت کو کیا خبر کہ صراط المستقیم کیا ہے تو اہدنا الصراط المستقیم جو ہمارے یہاں جو ترجمہ ہے مولانا مقبول احمد صاحب کا انہیں نے اس کا معنی یہ لیا کہ سیدھے راستے پر قائم رکھ اور جو عام مسلمان ہیں انہیں نے اس کا ترجمہ لیا کہ سیدھی راہ دکھا آپ نے غور نہیں فرمایا مسئلہ کیا ہے کہ ہم کو قرآن سے 1 انچ الگ ہٹنا نہیں ہے چونکہ شیعہ کی کتاب سے پڑھیں گے تو سنی نہیں مانے گا سنی کی کتاب سے پڑھیں گے تو شیعہ نہیں مانیں گے اسی لیے ہم اللہ کی کتاب سے پڑھتے ہیں تاکہ سب کے سب مانیں بھائی صلوات پر محمد و آل محمد پر اب جو اللہ کی کتاب ہی کو نہیں مان رہا ہے تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم پروردگار تو مجھے سیدھے راستے پہ قائم رکھ جو عام مسلمان ہیں انہیں نے اس کا ترجمہ لیا ایک اور صلوات بھیجتے ہیں باواد بلند ایک مرتبہ اور صلوات ارشاد فرمائے تو جو عام مسلمان ہیں انہیں نے اس کا ترجمہ لیا کہ سیدھی راہ دکھا یہاں یہ ہے کہ سیدھے راستے پر قائم رکھ وہاں یہ ہے کہ سیدھی راہ دکھا تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دونوں ترجمے بالکل صحیح ہیں بھائی انہیں کا آیت ایک ہے تو دونوں کے دونوں صحیح کیسے ہو جائیں گے تو جب صلوات پڑھیں گے تو ہم بتائیں گے آپ کو باب آدھ بلے سوال یہ پیدا ہوتا ہے یہاں یہ ہے کہ سیدھے راستے پر قائم رکھ وہاں یہ ہے کہ سیدھی راہ دکھا تو یہ کس حالت میں کہہ رہے ہیں کہ سیدھی راہ دکھا آپ نے غور نہیں فرمایا یعنی حالت نماز میں کہہ رہے ہیں کہ سیدھی راہ دکھا اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ نماز پڑھ رہے ہیں مگر سیدھی راہ پر نہیں ہے صلوات پر محمد و آل محمد پر اب یہ کہ صراط المستقیم کیا ہے یہ تو نبی بتائیں گے کہ صراط المستقیم کیا ہے امت کو کیا خبر کہ صراط المستقیم کیا ہے تو آئیے نبی کی دیوڑی پر چلتے ہیں اور پیغمبر سے سوال کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ آپ فرمائیں کہ صراط المستقیم کیا ہے چونکہ آپ کا جو کلام ہوگا آپ کے کلام کے لیے قرآن کا پہرا بیٹھا ہوا ہے پارہ نمبر 27 میں کہ ما ینتقو میرا نبی جو کلام کرے گا زبان اس کی ہوگی کلام میرا ہوگا چونکہ بغیر میری مرضی کے کلام ہی نہیں کرتے جس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ نبی جو کچھ فرمائیں وہ حکم الہی سے نبی اپنی مرضی سے کچھ نہیں فرما سکتے تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ صراط المستقیم کیا ہے تو آئیے نبی کی جوڑی پہ چلتے ہیں تو جب میں نے پیغمبر سے پوچھا کہ یا رسول اللہ آپ فرمائیں کہ صراط المستقیم کیا ہے تو حضور کا یہ فیصلہ ہے اور بین الفریقین کتابوں کے اندر موجود ہے حضور نے کیا فرمایا کہ صراط المستقیم سے کیا ہے کیا مراد ہے تو جب میں نے نبی سے پوچھا تو حضور نے فرمایا یا علی انت صراط المستقیم یا علی آپ کی ذات جو ہے
سر سے لے کر پاؤں تک وہی صراط المستقیم ہے. آپ نے غور نہیں فرمایا، یعنی چاہے صراط المستقیم کہیں اور چاہے علی کہیں، بات ایک ہی ہے بھائی، یعنی صراط المستقیم یعنی علی، علی یعنی صراط المستقیم، چاہے علی کہیں اور چاہے صراط المستقیم کہیں. مسئلہ یہ ہے کہ گھر کے اندر جھوٹ بولے اس کے لیے گناہ اور ہے، مسجد میں جھوٹ بولے اس کے لیے گناہ اور ہے، جامع مسجد میں جھوٹ بولے اس کے لیے گناہ اور ہے، خانہ کعبہ میں جھوٹ بولے اس کے لیے گناہ اور ہے. انہیں کہا کیا مطلب؟ میں نے کہا جو جگہ محترم ہوتی جائے گی عذاب میں اضافہ ہوتا جائے گا. کہ صاحب اتنی محترم جگہ کھڑے ہو کے جھوٹ بولا، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ نبی کا فیصلہ ہے یا علی انت صراط المستقیم، یا علی آپ کی ذات جو ہے وہی صراط المستقیم ہے. تو اگر علی سے محبت رکھ کر یہ کہہ رہا ہے کہ اہدنا صراط المستقیم، تو مسجد میں کھڑے ہو کر سچ بول رہا ہے، اور اگر علی سے عداوت رکھ کر کہہ رہا ہے اہدنا صراط المستقیم، تو زبان پر کچھ ہے دل پر کچھ ہے. صلوات پر محمد و آل محمد پر. تو صراط المستقیم سے مراد علی علیہ السلام کی ذات ہے، علی کہیں چاہے صراط المستقیم کہیں، ہم کو قرآن سے ہٹنا نہیں ہے. جس وقت اللہ نے ابلیس کو نکالا تو ابلیس نے یہ نہیں کہا کہ ہم لوگوں کو نماز نہیں پڑھنے دیں گے، روزہ نہیں رکھنے دیں گے، حج نہیں کرنے دیں گے، یہ کچھ نہیں کہا. تو اس نے کیا کہا بھائی؟ جب اللہ نے ابلیس کو نکالا تو کیا کہا ابلیس نے؟ پارہ نمبر 23 کے اندر سورہ کا نام ہے سورہ سوات، سورہ نمبر 38 اللہ نے قرآن میں کیا فرمایا؟ سبحان اللہ، جب اللہ نے ابلیس کو نکالا تو ابلیس نے یہ نہیں کہا کہ ہم نماز نہیں پڑھنے دیں گے، روزہ نہیں رکھنے دیں گے، حج نہیں کرنے دیں گے. اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا کہ ہم لوگوں کو صراط المستقیم سے ہٹا دیں گے. کمال ہے بھائی، یعنی ابلیس کی سمجھ میں آ گیا کہ علی سے ہٹا دو یہ پڑھیں جائیں نماز، رکھیں جائیں روزہ، کیے جائیں حج. صلوات پر محمد و آل محمد پر. مسئلہ یہ ہے کہ اس کی سمجھ میں آ گیا کہ علی کے بغیر کوئی شے فائدہ نہیں پہنچا سکتی، ہے کہ نہیں ہے؟ تو یہ فیصلہ کیا ہے بھائی؟ تو آج عالم اسلام کے جتنے بھی مسلمان ہیں، جب میں نے کہا کہ دیکھیے بھائی ایسا ہے، در خیبر علی نے اکھاڑا، جنگ کا یعنی جنگ حنین کا مارکہ علی علیہ السلام نے حل کیا، صفین کا مارکہ علی علیہ السلام نے حل کیا، انہوں نے کہا اس میں علی کا کون سا کمال ہے؟ سبحان اللہ. تو میں نے کہا خاص بات کیا ہے بھائی؟ انہوں نے کہا صاحب اس میں علی کا کمال نہیں ہے، جو در خیبر اکھاڑا اس میں علی کا کمال نہیں، صفین کا مارکہ حل کیا اس میں علی کا کمال نہیں، احد کا مارکہ حل کیا اس میں علی کا کمال نہیں. تو میں نے کہا کہنا کیا چاہتے ہیں؟ انہیں کہا اس میں علی کا کمال نہیں ہے، بلکہ جس آغوش میں علی علیہ السلام پلے تھے، یعنی آغوش محمد کا اثر ہے. میں نے کہا بھیا اپنی بات پر قائم رہنا. سبحان اللہ، آپ نے یہی تو کہا ہے آخر کہ در خیبر اکھاڑا اس میں علی کا کمال نہیں، آغوش محمد کا اثر ہے، چونکہ محمد کی آغوش پڑے تھے. صفین کا مارکہ حل کیا اس میں علی کا کمال نہیں، آغوش محمد کا اثر ہے. سبحان اللہ. اب دیکھیے میں کہاں لے کر چل رہا ہوں. حنین کا مارکہ حل کیا اس میں علی کا کمال نہیں، آغوش محمد کا اثر ہے. سبحان اللہ. تو میں نے کہا اپنی بات پر قائم رہنا، اپنی بات پر قائم رہنا. کیا مطلب؟ یعنی نبی کے ہاتھ پر جو سنگریزے تلاوت کر رہے ہیں اس میں محمد کا کمال نہیں، یہ جو درخت نبی کے اشارے سے آ رہا ہے اس میں محمد کا کمال نہیں، جس آغوش میں محمد پلے ہیں یعنی آغوش ابو طالب کا اثر ہے. صلوات پر محمد و آل محمد پر. دنیا سمجھے کہ عظمت سرکار ابو طالب کیا ہے. از روح قرآن سرکار ابو طالب معصوم ہے، قرآن کی روح سے، روایت سے تھوڑی، آیت میں ہے یہ، یہ آیت میں ہے. انہیں کہا آیت کہاں پر؟ حوالہ دے کر، حوالے کر رہا ہوں، جا کے دیکھ لیے گا. پارہ نمبر 29 سورہ نمبر 76 سبحان اللہ، سورہ کا نام ہے سورہ دہر. دیکھیے دو چیزیں ہو سکتی ہیں، مسلمان بچ کر نکل تو نہیں سکتا. اللہ نے قرآن میں کیا فرمایا؟ ولا تطعہم منہم آثمن او کفورا. اے میرے نبی، کبھی کسی گناہگار کا مشورہ نہ مانیے گا. ہائے ہائے، کبھی کسی گناہگار کا مشورہ نہ مانیے گا. یا پھر مسلمان یہ کہے کہ نبی نے قرآن کی مخالفت کی، یا پھر یہ کہے کہ ابو طالب معصوم تھے. صلوات پر محمد و آل محمد پر.
एक और सलावत इरशाद फरमाए बावाल बलन। आपने देखा नहीं मैं किस मोड़ पर ले आया आपको? सुभान अल्लाह, सरकारे अबू तालिब की नालेने पाक पर करोड़ों सलाम हो। आज दुनिया होता क्या है कि जिसका ईमान अबू तालिब पर नहीं उसका ताल्लुक इस्लाम ही से नहीं है। होने का क्या मतलब? मैंने कहा अजरूव कुरान, ये तो मैंने साबित किया कि अबू तालिब मासूम थे। अजरूव कुरान अबू तालिब अलैहिस सलाम है। अजरूव कुरान अबू तालिब अलैहिस सलाम है, रवायत से नहीं आयत से। उन्हें का क्या मतलब? मैंने कहा कमाल है, सूरह स्वाफात जाकर पढ़ें, सूरह नंबर 37 यानी 36वां सूरह सूरह यासीन, 37वां सूरह सूरह स्वाफात, 38वां सूरह सूरह स्वात। अब इतना वक्त नहीं है कि हम सब सूरों के नंबर बताते रहे, तो मसला क्या है? सूरह स्वाफात में क्या है? अबू तालिब जो है वो अलैहिस सलाम है। उन्हें कहा ये कैसे? मैंने कहा उस वक्त को याद कीजिए कि जिस वक्त जनाब इब्राहिम ने अपने बेटे इस्माइल को ज़िबा करने के लिए गले पर छुरी रखी तो कुरान ने क्या कहा कि सलामुन अला इब्राहिम। सुभान अल्लाह, इब्राहिम पर मेरा सलाम हो। तो छुरी कितनी देर रखी? एक हफ्ता, एक दिन, एक महीना, एक साल, एक घंटा, एक मिनट? उन्हें कहा नहीं साहब, चंद सेकंड। सुभान अल्लाह, ये भैया कमाल है। अगर मिनट भी आप मान लें कम से कम, तो एक मिनट के लिए कुर्बानी की नियत से, सुभान अल्लाह, एक मिनट के लिए। तो वहां कुरान ने क्या कहा कि सलामुन अला इब्राहिम, इब्राहिम अलैहि सलाम है। अरे कमाल है, तो एक मिनट के लिए यहाँ कुर्बानी जो दे रहा है वो तो अलैहि सलाम हो रहा है। और सरकारे अबू तालिब कितने बरस तक ये काम करते रहे कि मोहम्मद की जगह पर अपने बेटे को सलाते रहे, सलावत पर मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। एक और सलावत इरशाद फरमाए बावाद बलन। अब रहा कि काफिर कौन है, इसको तो बाकिर मशदी बताएंगे अजरूब कुरान। हम बताएंगे कि बड़ा काफिर कौन है भाई, रवायत से नहीं आयत से, छोटा काफिर नहीं, बड़ा काफिर कौन है अजरूब कुरान। उनका साहब कुरान से बड़ा काफिर? मैंने कहा जी हाँ, कुरान में बड़ा काफिर का जिक्र है। उन्हें कहा समझे नहीं? अरे मैंने कहा सामने की बात है, जिस वक्त जनाब नूह के तूफान ने जोर किया, नूह का बेटा कहां गया? थोड़ा साथ देना पड़ेगा आकर। उनका साहब नूह का बेटा भागकर पहाड़ पर गया, तो जो जनाब नूह ने फरमाया वो आज कुरान के दामन में महफूज है, आज भी महफूज है कुरान में। सुभान अल्लाह, तो नूह का बेटा पहाड़ पर गया और जनाब नूह ने क्या फरमाया कि वला तकूनो माल काफिरीन, ए बेटा काफरों में से ना हो। हाय हाय, ए बेटा काफरों में से ना हो, इसका मकसद क्या होता है कि जो नबी को छोड़कर पहाड़ पर भागे, सलावत पर मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। जो नबी को छोड़कर पहाड़ पर भागे वो कौन? थोड़ा साथ देना पड़ेगा भाई। उनका साहब जनाब नून ने तो ऐसे ही फरमाया कि वला तकूनो माल काफरीन, ए बेटा काफरों में से ना हो। नहीं, मंजिल मेरी आगे है। सुभान अल्लाह, तो नू कौन थे भाई? उनका साहब नू बड़े नबी थे के छोटे? उनका जनाब कैसी बातें कर रहे हैं, नबी नबी सब बराबर? मैंने कहा क्यों ऐसी बातें कर रहे हैं भाई, तीसरा पारा यहीं से शुरू होता है, तिल्क रसुल्लो फजलना बाज़हुम अला बाज़, हमने बाज नबियों को बाज पर फजीलत दी। सुभान अल्लाह, तो भैया हर नबी नबी बराबर नहीं, हर उम्मती उम्मती बराबर नहीं, हर सहाबी सहाबी बराबर नहीं। तो हर नबी नबी बराबर थोड़ी है। नूह हैं नबी, मगर मोहम्मद मुस्तफा से छोटे नबी हैं। अब देखिए मैं कहां लेकर चल रहा हूं। सुभान अल्लाह, नूह नबी तो हैं मगर मोहम्मद मुस्तफा से छोटे नबी हैं। तवज्जो, चैन से कोई बैठ नहीं पाएगा। नूह नबी तो हैं मगर यह है कि मोहम्मद मुस्तफा से छोटे नबी हैं, मोहम्मद से छोटे नबी हैं। कहां बैठे हैं? क्या मकसद? यानी जो छोटे नबी को छोड़कर पहाड़ पर भागे वो है छोटा काफिर। हाय हाय, जो छोटे नबी को छोड़कर पहाड़ पर भागे वो है छोटा काफिर, और जो बड़े नबी को छोड़कर पहाड़ पर भागे वो है बड़ा काफिर। सलावत पर मोहम्मद वाले मोहम्मद पर।
जो बड़े नबी को छोड़कर पहाड़ पर भागे वो है बड़ा काफिर। अब आप समझिएगा बड़ा काफिर कौन है भाई, कमाल है। मगर यानी मुसलमान इस पर गौर ही नहीं करता। उसके बाद ये कहते हैं कि हमने नबी का कलमा पढ़ा, नबी हमारे, हमने नमाज पढ़ी, नबी हमारे। अरे कमाल है, उम्मत वाले तो यही कह रहे हैं कि नबी हमारे, नबी हमारे, तो उम्मत के कहने से क्या होता। नबी ने ये कहा हो कि मैं तुम सबका हूं, नबी ने ये तो नहीं फरमाया भाई। उम्मत वाले क्या कह रहे हैं, सारे के सारे उम्मती, कि नबी हम सबके, नबी हम सबके, नबी हम सबके। मगर नबी ने ये बात दिन में फरमाई, रात में नहीं, कि मैं तुम सबका नहीं हूं। उन्हें कहा नबी ने फरमाया? मैंने कहा जी हाँ, नबी का ये फरमान है। और ये तो हदीस बच्चे बच्चे को याद है, क्या आपने क्या गैर काबिले गौर है। उम्मत ये कह रही है कि नबी हम सबके हैं, मगर नबी ने यह बात दिन में फरमाई कि मैं तुम सबका नहीं हूं, मैं तुम सबका नहीं हूं। ओ उम्मती क्या कह रहे हैं कि नबी हम सबके, नबी हम सबके। नबी ने फरमाया दिन में कि मैं तुम सबका नहीं हूं। उन्होंने कहा यह फरमाया? मैंने कहा जी हां। वो हदीस क्या है? नबी ने फरमाया दिन में कि मन कुंतो मौला हो, जिस जिसका मैं मौला हूं। आपने गौर ही नहीं फरमाया, जिस जिसका मैं मौला हूं। मैं इतने बड़े मजमे में कहूं कि जिस जिसको चाहता हूं, इसका मतलब सबको नहीं, कमाल है। तो नबी ने क्या फरमाया कि मन कुंतो मौला हो, जिस जिसका मैं मौला हूं, फहाजा अलीयुन मौला, उसके अली मौला हैं। इसका मकसद क्या होता है? ना मैं सबका हूं, ना अली सबके हैं। सलावत पर मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। मैं सबका नहीं हूं। कलमा पढ़ा तो क्या, नमाज पढ़ी तो क्या, रोजा रखा तो क्या, हज किया तो क्या। और होता क्या है कि नमाज रोजा, नमाज अगर अली अलैहिस्सलाम की विला का कायल है तो उसी को चाहिए कि वो नमाज पढ़े। रोजा जो है वो रखने का हुक्म अल्लाह ने सबको नहीं दिया है, किस जो कलमा पढ़े हो वो रोजा रखे, ऐसा कुछ नहीं। अगर जिस दिल में अली ना बसते हो उसको ना नमाज पढ़ने के लिए अल्लाह ने कहा है, ना ही रोजा रखने को कहा है। उन्हीं का मौलाना, आपको तो रोजे नमाज की तब्दील करना चाहिए, आप तो रोक रहे हैं। अरे मैंने कहा आप कुरान में जाकर देखिए आकर हुक्म क्या है भाई, तवज्जो। अगर अली नहीं बस रहे हैं दिल में तो अल्लाह ने उससे नमाज पढ़ने को नहीं कहा है, उससे रोजा रखने को नहीं कहा है, जो शख्स अली अन वलीउल्लाह का कायल ना हो। उन्हें कहा क्या मतलब? मैंने कहा सामने की आयत है पारा नंबर 28 सूरा नंबर 62, सूरह का नाम है सूरह जुमा, उसके अंदर जाकर देखिएगा आयत कहां से शुरू होती है नमाज वाली। या अय्युहल्लज़ीना आमनु इज़ा नूदिया लिस्सलात, ए साहिबान ईमान, जब तुम्हें नमाज के लिए पुकारा जाए। आपने गौर नहीं फरमाया, ईमान का तस्करा कुरान में पहले है, नमाज का जिक्र बाद में है। या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ए साहिबान ईमान, इजा के माने होते हैं जबके, इजा नूदे आली सलात, जब तुम्हें नमाज के लिए पुकारा जाए। जिसका मतलब अगर ईमान है तो तुम नमाज पढ़ो। अब आइए रोजा, रोजे वाली आयत सूरह बकरा की आयत नंबर 183, आयत नंबर 183 सूरह बकरा की, उसके अंदर जाके देख लीजिएगा अल्लाह ने रोजे के लिए क्या हुक्म दिया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनु कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, ए साहिबान ईमान, रोजे तुम पर लिख दिए गए हैं। कमाल है, वहां नमाज से पहले ईमान, यहां रोजे से पहले ईमान। अब ये ईमान क्या है? उम्मत बताएगी कि नबी? उन्हें कहा साहब नबी बताएंगे, तो आइए नबी की जोहरी पर चलते हैं। या रसूलुल्लाह, उम्मत में बड़ा इख्तलाफ है, ये बताइए कि नमाज पढ़ने का हुक्म तो अल्लाह ने दिया है मगर साहिबान ईमान को, रोजा रखने का हुक्म तो दिया है मगर साहिबान ईमान को, तो या रसूलुल्लाह ये फरमाएं आपकी निगाह में ईमान क्या है? तो जब मैंने नबी से पूछा तो हुजूर ने फरमाया या अली हुब्बुका तक्वा वल ईमान, ऐ अली आपकी मोहब्बत का नाम तकवा है और आपकी मोहब्बत का नाम ईमान है। अब ये हश्र में लोग खड़े होंगे, हश्र में लोग खड़े होंगे, ये वो सवाल करेंगे कि जिस दिल में अली ना बसते हों। उन्हें कहा माबूद मैंने नमाजें पढ़ी, मैंने मई जून की गर्मी में रोजे रखे, ये वो सवाल करेंगे कि जहां अली ना हो। तो अल्लाह उनसे कहेगा इधर आओ, तुमसे किसने कहा था कि तुम नमाज पढ़ो, तुमसे किसने कहा था कि तुम रोजा रखो। उन्हें कहा माबूद तू ही ने कहा था, कहा कुरान पढ़ो। अब जो कुरान पढ़ा तो आयत यहां से शुरू होती है या अय्युहल्लज़ीना आमनु, अल्लाह ने कहा बट ठहरो, मैंने तो ईमान वालों से कहा था कि वो नमाज पढ़े, वो रोजा रखें, और मेरे नबी ने बताया था कि ईमान का इतलाक अली की मोहब्बत पर है।
तो जब तुम्हारे दिल में अली की मोहब्बत नहीं तो ईमान नहीं, और जब ईमान नहीं तो भी तुमसे मैंने कहा नहीं। सलावात पर मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। एक और सलावात इरशाद फरमाए बावाज़ बन। तो मसला यह है, नबी का फैसला हर्फ आखिर है, कुरान का फैसला हर्फ आखिर है। आज मुसलमान जो हैं उनका साहब नमाज पढ़ेंगे, रोजा रखेंगे, मगर जब हैदर कर्रार की विलायत की बारी आएगी, और ये आपको मालूम होना चाहिए कि बगैर विलायत के कोई रास्ता है वही नहीं। सूरह हम तो हवाला देकर आपके हवाले कर रहे हैं, जाकर देखिएगा, ना मिले तो आप बाद में हमको फोन कीजिएगा कि नबी अल्लाह से कितने करीब हैं। कहीं पर यासीन कहा, कहीं तहा कहा, कहीं मुजम्मिल कहा, कहीं मुदस्सिर कहा, और एक जगह तो इंतहा हो गई। सूरह यासीन यानी सूरा नंबर 4 की आयत नंबर 80 जो औरतों वाला सूरा कहलाता है, हैं? उसकी आयत नंबर 80 जाके देखिएगा, उसके अंदर क्या हुक्म है, अल्लाह ने कुरान में क्या फरमाया कि जिसने रसूल की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत की। नहीं, अतीउल्लाह तो बहुत है, आपने सुना होगा अल्लाह की इताअत करो, नबी की इताअत करो, उलिल अम्र की इताअत करो, मगर यहां पर मामला दूसरा है। अल्लाह ने कुरान में क्या फरमाया, जिसने नबी की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत की। तो आप इंसाफ से बताइए कि जो नबी अल्लाह से इतना करीब हो, तो जब अल्लाह ने उससे त्योरियां बदल ली, हाय हाय, और ये कह दिया कि वइल्लम तफल फमा बल्लगता रिसालतहू, ए मेरे नबी अगर आपने अली की विलायत का ऐलान नहीं किया, तो जो अल्लाह करीब वालों को नहीं छोड़ रहा है तो दूर वालों को क्या छोड़ेगा भाई। सलावात पर मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। तो ये बात काबिले गौर है, ये मैंने आयत पढ़ी है, रवायत नहीं, मगर मसला क्या है कि मुसलमान इस पर गौर ही नहीं करता, और बगैर गदीर के कोई रास्ता है नहीं। तवज्जो, होता क्या है आम ईदों के लिए और गदीर के लिए क्या है भाई, उनका साहब ईद बकरीद के कुनूत में क्या पढ़ते हैं, जाल तहु लिल मुसलमीना ईदा, परवरदिगार आज के दिन तूने मुसलमानों के लिए ईद का दिन करार दिया। ईद बकरीद में ये पढ़ते हैं कि मुसलमानों की ईद है, और ईद गदीर क्या है, ये VIP ईद है। होने का क्या मतलब, ईद बकरीद में दूध में पानी मिल जाएगा, ईद गदीर में दूध में पानी मिल ही नहीं सकता। उन्हें कहा ये आप कैसे कह रहे हैं, अरे मैंने कहा सामने की बात है, गदीर गदीर हर एक के लिए नहीं है। होता क्या है भाई कि ईद बकरीद के कुनूत में पढ़ते हैं कि माबूद तूने आज के दिन मुसलमानों के लिए ईद का दिन करार दिया, और ईद गदीर क्या है, ईदुल्लाही अकबर, यह अल्लाह की ईद है। सुभान अल्लाह, ईद बकरीद मुसलमानों की ईद, ईद गदीर अल्लाह की ईद। उन्हें कहा साहब ये ईद गदीर में आम ईदों में क्या फर्क है, अरे मैंने कहा कमाल है, जितना फर्क अल्लाह और मुसलमान में है। सलावात पर मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। और गदीर के लिए क्या हुक्म है भाई, गदीर एक ऐसी हकीकत है, इससे इनकार नहीं किया जा सकता, गदीर एक ऐसी हकीकत है, गदीर एक ऐसी हकीकत है। तवज्जो कि शिया अगर गदीर को छोड़ दें तो शिया ना रहें, सुन्नी अगर गदीर को मान लें तो सुन्नी ना रहें। सलावात पर मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। चूंकि सारा झगड़ा सिर्फ और सिर्फ इसी बात पर है कि हमने नबी के बाद नबी जैसा माना, उम्मत ने नबी के बाद अपने जैसे बना लिए, तो मसला यह है कि नबी का फरमान हर्फ आखिर है। तो ईद बकरीद के लिए लिबास पाक होना जरूरी है। तवज्जो, अब देखिए मैं कहां लेके चल रहा हूं, ईद बकरीद के लिए है कि लिबास पाक हो, और ईद गदीर के लिए क्या है, तवज्जो तवज्जो, ईद बकरीद के लिए है लिबास पाक हो, ईद गदीर के लिए है कि खून पाक हो। सलावात पर मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। हर आदमी गदीर का कायल नहीं हो सकता, हर आदमी मातम हुसैन नहीं कर सकता, हर आदमी मजलिस हुसैन में नहीं आ सकता। आज हमसे कहते हैं कैसी तकरीर की है जिसमें सबके सब आए, सबको अल्लाह ने नहीं बुलाया। होने का सबको नहीं बुलाया मजलिस में, मैंने कहा जी हाँ, हमको एक आयत लाके दिखाइए ऐसी, कुरान में 6666 आयतें हैं, कोई एक आयत ऐसी लाके दिखाए। मगर होता क्या है कि 90% जो आदमी का ख्याल आ रहा है वो बोल रहा है भाई
तो हमारे ख्याल का नाम दीन नहीं है, हमारी राय का नाम दीन नहीं है। तीन नाम है हुक्म कुरान का, इरशाद अहले बैत का, जो अहले बैत फरमाए वो दीन, जो कुरान बताए वो दीन। दूध में पानी क्यों मिला रहे हैं भाई, अपनी राय क्यों शामिल कर रहे हैं? सलावत पर मोहम्मद व आल मोहम्मद पर। तो जो कुरान हुक्म दे उसी का नाम है दीन, जो अहले बैत फरमाए उसी का नाम है दीन। हम क्या, हमारी राय क्या होता क्या है भाई? हमने करबला पहुंचे, दरगाह पहुंचे, चौखट पर सजदा किया, उन्हें कहा साहब ऐसा है कि ये सजदा करना कहां तक सही है भाई? अरे मैंने कहा कमाल है, आपको ये हकी नहीं हासिल होता कि आप मुझसे सवाल करें कि तुम दरगाह में करबला में सजदा क्यों करते हो? आपको ये हक हासिल नहीं होता है, मगर मुझे ये हक हासिल है अज़रूब कुरान कि मैं आपसे सवाल करूं कि आप सजदा क्यों नहीं करते। हाय हाय भैया, सजदा करने वालों से नहीं पूछा जाएगा, बल्कि जिसने नहीं किया अल्लाह ने उससे पूछा भाई क्या मकसद। मैंने कहा आप पढ़ें सूरह स्वात, उसके अंदर क्या है भाई? जब अल्लाह ने हुक्म दिया कि फसे चो इल्ला इबलीस, सब ने सजदा किया सिवाय इबलीस के। उसके बाद अल्लाह ने इबलीस से सवाल किया कि मां मना का ये बताओ कि तुम्हें कौन सी शय थी कि जो आदम के आगे सर झुकाने को रोक रही थी। कमाल है, यानी जिन लोगों ने सजदा किया अल्लाह ने उनसे नहीं पूछा कि तुमने क्यों किया, जिसने नहीं किया अल्लाह ने उससे पूछा। तो इसका मतलब नहीं करने वाले से पूछा जाएगा। सलावात पर मोहम्मद व आल मोहम्मद पर। एक मरतबा और सलावात इरशाद फरमाए बाबा से बुलंद। मगर मसला यह है कि मुसलमान इस पर गौर ही नहीं करता कि सही दीन क्या है, सही इस्लाम क्या है, सही मजहब क्या है, सही कलमा क्या है। आज हमसे कहते हैं कि ऐसी तकरीर कहिए कि नमाज पर बोलिए, रोजे पर बोलिए, बेशक बोलना चाहिए, मगर मसला क्या है? नमाज से पहले क्या जरूरी है भाई? उन्होंने कहा साहब नमाज से पहले वजू जरूरी है। तो सबसे पहले तो वजू सही होना चाहिए, तो जब वजू सही होगा तभी तो नमाज होगी। उन्होंने कहा जी हाँ बात तो सही कह रहे हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि वजू कैसे करना चाहिए भाई? उन्होंने कहा जैसे हाफिज जी बताएं, जैसे मौलाना बताएं, जैसे मुफ्ती बताए। मैंने कहा नहीं, जैसे अल्लाह बताए वैसे वजू करना चाहिए भाई। उन्होंने कहा इसका मकसद ये होता है कि कुरान में वजू का भी हुक्म है। मैंने कहा कमाल है, अल्लाह ने नमाज का हुक्म दिया, वजू का हुक्म नहीं देगा? कुरान में तो हर खुश्को तर है, तो उनका वजू का क्या तरीका है भाई? मैंने कहा कमाल है, कुरान में जाकर पढ़िएगा सूरह मायदा में। कौन सा सूरह? सूरह मायदा। इसमें 120 आयतें हैं, ये सूरा नंबर 5 है कुरान का, पारा नंबर 6 के अंदर जाके देख लीजिएगा उसको भाई, कि अल्लाह ने कुरान में वुजू का क्या तरीका बताया है। अल्लाह जो कह रहा है कि पानी जालो वो कोहनी से गट्टों तक, कोहनी से, सुभान अल्लाह, कोहनी से गट्टों तक, और यहां क्या हो रहा है? गट्टे से। सलावात पर मोहम्मद व आल मोहम्मद पर। एक और सलावात इरशाद फरमाए बाबा से बुलंद। और उसके बाद ये कहना कि साहब हमने कुरान को याद किया है, हम हैं कुरान के हाफिज। कमाल है, हमने कुरान को याद किया, हम हैं कुरान के हाफिज, हमने कुरान को याद किया, हम हैं कुरान के हाफिज। मैंने कहा अज़रूब कुरान, आप कुरान के हाफिज नहीं हो सकते, कुरान की रूह से कुरान के हाफिज नहीं है आप यूं कहने को कह दें भाई। तो सवाल ये पैदा होता है कि कुरान का हाफिज कौन है भाई? हाफिज का मतलब क्या होता है? हाफिज बेईमाना हिफाजत करने वाला, हाफिज बेईमाना हिफाजत करने वाला। उनका साहब मैंने कुरान को याद किया, 6666 आयतें याद हैं, 114 सूरे याद हैं, 30 पारे याद हैं, हम हैं कुरान के हाफिज। मैंने कहा भाई कुरान की रूह से आप कुरान के हाफिज नहीं है। तो उन्हें कहा कुरान ने क्या बताया भाई, कुरान का हाफिज कौन है? मैंने कहा हाँ ये बात सही, उसका जवाब हम दे दे रहे हैं, मगर पहले सलावात भेज दें बाबा बलन सब मिलकर। तो अज़रूब कुरान, कुरान का हाफिज कौन है? तवज्जो, अब मैं पढ़ रहा हूं आयत, रवायत नहीं आकर, पारा नंबर 14 के अंदर जाके देख लीजिएगा सुभान अल्लाह कि कुरान का हाफिज कौन है। अल्लाह ने कुरान में क्या फरमाया? इन्ना नहनो नज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिज़ून। अल्लाह ने कहा कि मैंने इसको नाजिल किया है और मैं इसका हाफिज हूँ। सुभान अल्लाह, अल्लाह कह रहा है मैं हाफिज, मुल्ला कह रहा है मैं हाफिज। सलावात पर मोहम्मद व आल मोहम्मद पर। एक और सलावात इरशाद फरमाए बाबा से बुलंद। वो कह रहा है मैं हाफिज, ये कह रहे हैं मैं हाफिज। तो भैया हम तो अल्लाह का कहना मानेंगे, जो कुरान का हुक्म है वो हर्फ आखिर है भाई, कुरान का फैसला हर्फ आखिर।
मगर अफसोस के लोग इस पर गौर नहीं करते। बस मैंने बात को तमाम किया। आज आलम इस्लाम में जितने भी लोग हैं, बगैर अली अलैहि सलाम, हमारा काम बताना है, मनवाना नहीं। जिसको हजार मरतबा गरज हो वो मातम हुसैन का कायल हो, जिसको हजार मरतबा गरज हो वो अली अन वलीउल्लाह का कायल हो। जन्नत सुभान अल्लाह, उनका साहब अल्लाह को मान रहे हैं क्या, तब भी जन्नत में नहीं जाएंगे? उसके आगे सर झुका रहे हैं, जब भी जन्नत में नहीं जाएंगे? मैंने कहा कतई नहीं जा सकते। उनका साहब ये आप कैसे कह रहे हैं कि अल्लाह को एक मान रहे हैं और फिर भी जन्नत में नहीं जाएंगे, उसके आगे सर झुका रहे हैं फिर भी जन्नत में नहीं जाएंगे? मैंने कहा बिल्कुल नहीं जा सकते। अगर ऐसे ही जन्नत मिलने लगे अल्लाह को एक मानकर उसके आगे सर झुकाकर, तो सबसे पहले इबलीस आएगा कि मैं भी तुझको एक मानता था, तेरे आगे सर झुकाता था। झगड़ा जो मुझसे हुआ है तौहीद पर नहीं हुआ है, आदम की खिलाफत पर हुआ है। सलावात पर मोहम्मद व आल मोहम्मद पर। एक और सलावात इरशाद फरमाए बाबा दे बलन, ला इलाहा इल्लल्लाह का मैं भी कायल हूं कि बेशक तू वहदहू ला शरीक है, इसमें कोई शक नहीं, और तू इस काबिल है कि तेरे आगे सर झुकाया जाए। आयतों की तो कतारें हैं सरकार अबू तालिब की नालियाने पाक के सदक़े में मेरे पास, मगर दामन वक्त में इतनी गुंजाइश नहीं है। होता क्या है कि आलम इस्लाम के मुसलमान, हर आदमी अपनी राय देने पर तैयार है, तो आदमी को इख्तियार है कि जो चाहे करे, मगर है क्या कि सही दीन मिल सकता ही नहीं बगैर मोहम्मद व आले मोहम्मद के। यानी अगर दिल में अली नहीं बसते हैं, एक आखिरी बात उसके बाद बात को तमाम करूं, अगर दिल में अली नहीं बस रहे हैं तो ऐसे आदमी के लिए क्या है भाई, जिस दिल में अली ना हो उसके लिए क्या है? जैसे मिसाल के तौर पर किसी से आपसे मुलाकात हुई हो दो घंटे पहले, उसके बाद मालूम हो जाए कि उन्हीं साहब का इंतकाल हो गया, दो घंटे पहले तो आपने हाथ मिलाया था, मगर चूंकि अब अभी गुस्ले मैयत नहीं हुआ है, अब उनको छू नहीं सकते, छू लेंगे तो गुस्ले मसे मैयत वाजिब हो जाएगा। उन्हें कहा जी हाँ, ये तो मसला शरई है भाई। तो सवाल ये पैदा होता है, जो इंतकाल हुआ क्या आंखें गायब हो गई, क्या कान गायब हो गए, क्या हाथ गायब हो गए? उन्हें कहा नहीं साहब, सारी चीजें हैं। क्या गायब हो गई? उनका साहब रूह, जिसमें रूह नहीं है। तो इसका मकसद ये होता है कि रूह अगर नहीं है और मैयत को गुस्ल नहीं हुआ, तो उस पर गुस्ले मसे मैयत वाजिब होगा जो छू लेगा। उन्हें कहा जी हाँ, अगर छू लेगा तो गुस्ले मसे मैयत वाजिब होगा। रूह क्या है भाई? ये रवायत में नहीं, आयत में है। यानी पारा नंबर 15, सूरा नंबर 17, सूरे का नाम है सूरह बनी इसराइल। उसके अंदर क्या है? मेरे नबी, जब ये लोग आपसे रूह के बारे में सवाल करते हैं तो आप इनसे कह दिए रूह नाम है अमरे इलाही का। रूह है अमरे इलाही, सुभान अल्लाह। रूह है अम्र और अली है उलिल अम्र। आपने गौर नहीं फरमाया, जब बुढ़िया लेकर आई और उसने कहा या अली, इसकी नमाज मैयत पढ़ा दिए। मौला ने पूछा कि क्या इसकी नमाज मैयत पढ़ा दूं? उसने कहा हाँ पढ़ा दिए। फिर हजरत ने पूछा कि क्या इसकी नमाज मैयत पढ़ा दूं? उसने कहा हाँ पढ़ा दिए। फिर पूछा कि क्या इसकी नमाज मैयत पढ़ा दूं? कहाँ पढ़ा दिए। तो जैसे ही हजरत ने तकबीर फरमाई और फरमाया हाज़िल मैयत, हाज़िल मैयत, और जब नमाज पढ़ा चुके तब आई बुढ़िया। उन्होंने कहा या अली, मैंने तो ये सुना था कि आपको गैब की बातों की खबर है। कहा क्या कहना चाहती है? कहा या अली, मेरा बेटा जिंदा है। कहा जिंदा हो तो उठा ले। अब वो कह रही इलैया इलैया या बुनैया, बेटा उठो बेटा उठो। माँ बेटा होगा तभी तो उठेगा। हजरत ने फरमाया कि जब मेरी जबान पर लफ्ज मैयत आ गया तो अब इसके जिस्म रूह ठहर नहीं सकती, चूंकि रूह है अम्र, हम है उलिल अम्र। सलावात पर मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। रूह है अम्र, हम हैं उलिल अम्र। बस जिस दिल में अली ना बसते हो तो ऐसे को तो छूना ही नहीं चाहिए भाई। होने का क्या मतलब? मौला अमीर अल मोमिनीन क्या फरमा रहे हैं मिंबर कूफा पर, नहनु अम्रुल्लाह, हम ही तो हैं अल्लाह का अम्र। अब आप समझे, जिस दिल में अली ना हो वो चलती फिरती लाश है, छुइएगा ना वरना गुस्ल मसे मैयत वाजिब हो जाएगा। सलावात पर मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। एक और सलावात भेजते हैं बावाज़ बलन।
ये सब یہ ہے کہ اصل شے ہے ولایہ حیدر کرار, یہی ولا ہے کہ جو آپ جب میں نے فضائل اہل بیت اطہار بیان کیا آپ خوش ہو گئے, کیوں جناب یہ نوحہ یہ ماتم یہ مجلسیں یہی ہماری شفاعت کا ذریعہ ہیں. جب ہم نے چھری کا ماتم کیا تو اس کے خلاف لوگوں نے بولنا شروع کر دیا, ارے کمال ہے, لوگ غور ہی نہیں کرتے حقیقت کیا ہے بھائی. کیا خوب کسی شاعر نے کہا کہ خلاف ماتم شبیر بولنے والے میرے لہو پر تجھے اختیار کس نے دیا. تو مسئلہ یہ ہے کہ نص سے معصوم ہے یہ, گیارہویں امام کا زمانہ تھا مگر لوگ ہاتھ پیر کٹوا کر زیارت حسین کے لیے جا رہے تھے, امام نہیں بولے بھائی, کمال ہے, سمندر کو جوش نہیں آیا, قطرے کو الٹیاں ہو رہی ہیں, صلوات پر محمد و آل محمد پر. جب مولا نہیں بولے تو کسی مولوی کو کیا حق ہوتا ہے بولنے کا. اور دوسرا یہ ہے کہ تقلید جو ہے وہ فروع دین میں ہے, اصول دین میں نہیں ہے, اور امامت کا تعلق اصول دین سے ہے, سلوات پر محمد و آل محمد پر. بس میں نے بات کو تمام کیا. تو یہ نوحہ یہ ماتم یہ مجلسیں یہی ہماری شفاعت کا ذریعہ ہیں. کیوں جناب جتنی دیر میں نے مجلس پڑھی میں آپ سے ہاتھ جوڑ کے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ کے ذہن میں کوئی خیال آیا؟ انہیں کہنی صاحب کوئی خیال نہیں آیا. اور یہاں ہم اپنے کو بتا رہے ہیں, آپ کے لیے کچھ نہیں کہہ سکتے. باقر مشدی یعنی ہم دو رکعت نماز ایسی نہیں پڑھ سکتے جس میں کوئی خیال نہ آنے پائے, مگر یہاں اتنے لمبی مجلسیں ہو جاتی ہیں. مگر نہیں صاحب, چونکہ حسین وہ ذات ہے کہ جہاں پر ذکر حسین ہوتا ہے فرش عزا پر جنت والے جنت چھوڑ کر آتے ہیں. کیوں جناب شریف آدمی کے لیے یہی کیا کم ہے. میں نے کہا کہ حسین, بحسین کا نام لیا کہ زار و قطار اش جاری ہو گئے, چونکہ حسین وہی مظلوم ہیں کہ جن کو ظالموں نے کربلا کی وادی میں کبھی حضرت نے لاش اٹھائی کبھی رو دیے, اسی شغل میں شاہ دن بھر رہے. اللہ اکبر, آج کروڑوں کا مجمع جاتا ہے سید الشہداء کے حرم مطہر میں. کیوں جناب پیاسے کے وہاں جاتا ہے مگر تھوڑی دیر کے لیے بھی کوئی پیاسا رہ نہیں سکتا. بھوکے کی زیارت کرنا جا رہا ہے, زیارت کرنے جا رہے ہیں مگر کوئی تھوڑی دیر بھی بھوکا رہ نہیں سکتا. مگر ہائے آقا حسین, جب کروڑوں کا مجمع دیکھتے ہوں گے فرزند زہرا کہ یہ 7-8 کروڑ کا مجمع جب حسین دیکھتے ہوں گے تو کیا دل میں خیال نہیں آتا ہوگا کاش یہی مجمع اگر روز عاشور ہوتا. ہاں آج کی رات مخصوص ہے بی بی سکینہ کے لیے. اللہ اکبر, کیوں جناب کیسی مصیبتیں پڑی ہیں جناب سکینہ پر. زیارت ناحیہ کا ایک فقرہ ہے, ہمارے آپ کے امام وقت فرماتے ہیں زیارت ناحیہ میں کہ سلام میرا اس پر ہو, ان رخساروں پر جن کا رنگ بازار کوفہ و شام کے درمیان نیلا پڑ گیا تھا. اللہ اکبر, جب شمر ملون سکینہ کو تماچے مارتا تھا تو بچی حسین کو نہیں عباس کو پکارتی تھی, اے میرے امو عباس, عباس کا لاشا فرات کے کنارے کروٹے بدل رہا تھا. بس میں نے ایک روایت ہو مجلس تمام ہے, قید خانے شام. کیوں جناب جہاں رات کی اوس دن کی دھوپ پڑا کرتی تھی اسی قید خانے میں بی بی نے اپنے بابا کو خواب میں دیکھا. بچی سوتے سوتے چوکی بیبیوں سے بیان کیا کہ میرے بابا بھی آئے تھے, میرے بابا بھی آئے تھے. بیبیاں سمجھ گئیں کہ بچی نے اپنے باپ کو خواب میں دیکھا ہے. یزید ملون علیہ اللعن والعذاب کے محل تک جناب سکینہ کے رونے کی آواز پہنچی. اس ملون نے کیا کیا کہ سر حسین بھجوا دیا. بچی نے جو ہی سر لیا منہ پر منہ رکھ دیا, اے بابا تمہارے بعد شمر نے تماچے مارے, اے میرے بابا تمہارے بعد گوشوارے چھین لیے, اے بابا تمہارے بعد سروں سے چادریں چھین لی. بچی روتے روتے سو گئی, ارے سو نہیں گئی بلکہ بچی ہمیشہ کے لیے رخصت ہو گئی. قید خانے شام وا سکینہ وا حسینہ کے نعرے بلند الہی بحق الزہرا و ابیہا و بالغا و بنوہا. پروردگار جہاں جہاں شیان حیدر کرار ہو ان کی جان مال عطا فرما,
اے پروردگار جن لوگوں نے اس مجلس سے ادا کا انعقاد کیا ہو ان تمام لوگوں کو ہر عرضی و سماوی بلا سے محفوظ، میرے معبود تجھ کو واسطہ ہے تیرے حق و تیری عزت کا کہ یہ رات داعش والوں کے لیے آخری رات ہو، اے پروردگار سعودی عرب کی حکومت نیست و نابود ہو جائے اور جلد سے جلد حضرت کو ظہور و بعد محمد